तो ये व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो में आपको टॉप 3 गेमिंग म्यूजिक देने वाला हूँ, जिसका आप यूज वॉइस ओवर में कर सकते हो, या तो ऐसे ही आपको गेम प्ले में डालना है तो गेम प्ले में डाल सकते हो, या किसी वीडियो में डालना है वीडियो में डाल सकते हो। बस बहुत ही अच्छे म्यूजिक है, आप यूज करके देखिएगा, बहुत अच्छे लगेंगे आपको भी। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ गाइस, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और हमारे 60 सब्सक्राइबर होने पे मैंने एक रिडीम कोड भी दिया है उस वीडियो में, आप डिस्क्रिप्शन में या कहीं भी आपको मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा। जो पहले क्लेम करेगा उसी को मिल पाएगा। वो सिर्फ 50 रुपीज़ या 100 रुपीज़ का, मुझे याद नहीं कितने का बनाया था मैंने। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं।